जल्दी दो, जल्दी दो। खिलाफ फसलों का मुआवजा जल्दी दो, जल्दी दो। खिलाफ इंडियन नेशनल कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस, खिलाफ फसलों का मुआवजा जल्दी दो, जल्दी दो। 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 We want Compensation, we want compensation, we want compensation, we want compensation, we want compensation। हमें क्या चाहिए हमें क्या चाहिए सुबह के और ज़िला कठुआ के तमाम ब्लॉक और विलेज के जो किसान हैं उनकी जो हाल ही बारिश की वजह से और ओलावृष्टि की वजह से भारी फसल का नुकसान हुआ। पैडी के क्रॉप लगभग 70 से लेके 90 और 100% डिस्ट्रॉय हो गई है। उसके साथ अगली फसल जो थी मस्टर्ड की, सरसों की फसल जो लगाई हुई थी, वेजिटेबल्स हैं, हार्टिकल्चर क्रॉप है, वो टोटली डैमेज हो गई है। हमारी रियासती सरकार एलजी एडमिनिस्ट्रेशन से और केंद्रीय सरकार से ये हमारी मांग है कि जम्मू कश्मीर के किसानों के इस मुश्किल घड़ी में कांग्रेस पार्टी उनके साथ कंधा से कंधा मिला के खड़ी है, उनकी हर मांग को समर्थन करती है और संघर्ष करती है। प्रदेश की जो ड्यूटी एडमिनिस्ट्रेशन है, चाहे एलजी साहब हैं, चाहे केंद्रीय सरकार है, उनसे हमारा आग्रह होगा कि आप जल्दी से जल्दी इसकी असेसमेंट करके और किसानों की फसल जो खराब हुई है, पैडी धान की फसल जो खराब हुई है, उसका मुआवजा दिया जाए। धान की फसल काटी हुई है और जिनकी मंडियों में पड़ी हुई है वहाँ पर भी उनकी फसल जो है वो खरीदारी नहीं हो रही, वहाँ पर भी उनकी फसल खराब हो रही है। हमने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को ये भी बताया है कि आपकी जो प्रोक्योरमेंट की नीति भी रीविजिट करने की ज़रूरत है। एक तो आपने जितनी रिक्वायरमेंट है, जितनी आपके सेल्स सेंटर, प्रोक्योरमेंट सेंटर होने चाहिए उतने नहीं है। जहाँ है भी है वहाँ स्लो प्रोक्योरमेंट हो रही है। स्लो करने से मंडियों के अंदर जो धान की फसल लोगों ने वहाँ डंप की थी, बारिश की वजह से वो भी टोटली ख़त्म हो गई है, डिस्ट्रॉय हो गई है। तो कहीं ना कहीं एफसीआई की जो अधिकारी हैं वो जिम्मेवार हैं और जो भी कंट्रैक्टर जो उस काम को कर रहे हैं वो भी स्लो जानबूझ के और इसमें और ऐसे अटकलें डाली गई हैं। किसानों को कहीं ना कहीं ये सरकार परेशान करना चाहती है। दफ्तरों और ऑफिस के अंदर दौड़ते रहें, संघर्ष करते रहें और किसानों का समय व्यर्थ नष्ट हो। मैं ये कहना चाहता हूँ। अभी रिसेंट अनएक्सपेक्टेड और बेमौसमी जो बरसात हुई है, भारी बरसात हुई है बेमौसमी, और बेमौसमी जो ओले पड़े हैं, जिससे हमारे धान की पूरी रियासत में और ख़ासतौर पर ज़िले में कठुआ में बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। जो तो लोगों जिनकी फसल काटी नहीं गई थी उनका भी नुकसान हुआ है, जिन्होंने काटी थी खेत में पड़ी थी वो भी नुकसान हुआ है, और जिन लोगों ने सेंटर जो प्रोक्योरमेंट सेंटर में पहुंचाई थी वहाँ भी महीना लोगों का पड़ी हुई थी, लोगों को प्रोक्योर नहीं कर रहे थे। एक महीने से लोगों को, किसी का 50 नंबर था, किसी का टोकन मिला था 60 नंबर का। तो ये प्रोक्योरमेंट की जो इनकी पॉलिसी वो भी ढीली थी। अब लोगों का जो नुकसान हुआ है, जो सरकार की अगर प्रोक्योरमेंट पॉलिसी सही होती, लोगों का माल जो सेंटर में पड़ा है, ख़राब हुआ है, वो अगर टाइमली प्रोक्योर कर लेते तो जो नुकसान हमारे किसान भाइयों का इस बारिश की वजह से, ओलाबारी की वजह से हुआ है, उसका फौरी तौर पे सर्वे करके उनको जो उनका मुआवजा बनता है उनको फौरी तौर पे मुआवजा रिलीज किया जाए। ये कि आपने देखा है कि पिछले दिनों किसानों को कुदरती मार जो पड़ी है, जैसे ओले पड़े, जहाँ बारिश पड़ी, उनसे उनकी फसलें ख़राब हो गई हैं। तो इसके संदर्भ में हमने डीसी साहब को एक मेमोरेंडम दिया था कि ताकि उन लोगों को, जो हमारे किसान भाई हैं, उनको वैसे भी कुदरती मार है, कभी सरकार की मार है, उनको कुछ कंपनसेशन दिया जाए ताकि वो उनको राहत की सांस मिले। चाहे आपने देखा कुछ मंडियों में धान पड़ा वहाँ पे सड़ गया, और इनके जो डिपार्टमेंट्स थे, चाहे वो एग्रीकल्चर था या कोई और डिपार्टमेंट थे, जिन्होंने उसको प्रॉपर, वहाँ पे कोई शेड नहीं था, प्रॉपर वहाँ उनको तरपाल नहीं मिल रही है, वो लोगों को कह रहे हैं, किसानों को कह रहे हैं कि आप खुद खरीदिए। इवन दो कि मंडियां जो गवर्नमेंट की सैंक्शन हुई हैं, व्यवस्था उनका काम था करना। तो मैं आपके माध्यम से ये अपील करना चाहता हूं एडमिनिस्ट्रेशन से कि वहां जहां मंडियां खोली गई हैं वहां भी अगर आप प्रॉपर देखभाल की जाए, व्यवस्था बनाई जाए, तो उनको कहीं ना कहीं राहत मिलेगी। और खासकर किसानों ने जो मुआवजा लिया था, चाहे वो किसान क्रेडिट कार्ड के माध्यम से लिया था या कोई और उन्होंने कोई यहाँ लोन लिया था, उनको तुरंत उनकी किस्तें माफ़ कर देनी चाहिए। सर यहाँ वेजिटेबल्स वो टोटली डिस्ट्रॉय हुई अपनी फसल। सारी यही डिमांड है
कि एलजी साहब भी भेजा ने चलो थोड़ा 3-4 चीज़ां जेह्ड़ियां अस अपनी कंपनसेशन